चलो पापा को भूत बन के डराती हूँ। अरे पापा उठ जाओ। अरे बाप रे, कौन है ये? भूत कहाँ से आ गया? अरे मुझे छोड़ दो, मैंने कुछ नहीं किया। अरे यार, मैं इस बच्चे का क्या करूँ? चलो आज सारी प्लेट ड्रो डालती हूँ, फिर मम्मा बहुत खुश हो जाएगी। जरा देखती हूँ प्लेट साफ हुई या नहीं। अरे भाई ये तो बहुत क्लीन हो गई। चलो आप मम्मा को देकर आती हूँ। खींचो जोर से बेटा, अच्छे से जोर लगाओ। अरे बाप रे, हम तो गिर गए। अरे यार, ये क्या हो गया? बेटा उठ जाओ। आपने मेरा डेस्क खराब कर दिया।